अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बगल में इस बेल बटन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको आगे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट मिलता रहेगा। इस साल त्योहारों के लिए आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही नए वैरायटी की मिठाई की रेसिपी, जिसे आप घर पर आसानी से बना सकते हैं और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। मार्केट की सारी मिठाइयों को फेल कर दे इसका टेस्ट वैसा है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये बारीक वाली सेवई ले ली है। इसे पूरा प्लेट में निकाल कर इसका एक चूरा बना लूँगी, यानी हाथों से ही थोड़ा सा इसे क्रश कर लें। तो यहाँ पर मैंने फ़िलहाल आधा पैकेट इस सेवई को ले लिया है। आप चाहें तो इस तरह की कच्ची सेवई या तो रोस्टेड सेवई ले सकते हैं। सेवई बनाने के लिए मैं ज़्यादातर इस तरह की कच्ची सेवई ही यूज़ करती हूँ, तो आप चाहें तो रोस्टेड सेवई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सेवई को क्रश कर लिया। अब 1 टेबलस्पून देसी घी ले लूँगी कढ़ाई में और अब अच्छा सुनहरा होने तक इस सेवई को भून लेना है। रोस्टेड सेवई अगर आप लेंगे तो वो काफ़ी कम वक्त में भुन जाता है, लेकिन यहाँ पर मैंने कच्ची सेवई यूज़ की है तो थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लगेगा, लेकिन इसका फ्लेवर और भी अच्छा आएगा अच्छे से भुन जाने के कारण। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए लो से मीडियम हीट पर सेवई को भून लें। ये देखिए सेवई का रंग बदलने लगा है, बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, करीब 5 से 7 मिनट में सेवई भुनकर तैयार हो जाएगी। इसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप के बराबर कंडेंस्ड मिल्क और 1/4 कप दूध और इनको अच्छे से मिक्स करके पका लेना है जब तक कि सेवई एकदम जमने की कंसिस्टेंसी में ना आ जाए तब तक। दूध से कंडेंस्ड मिल्क को हल्की सी मदद मिल जाएगी, जिससे कि एक अच्छा स्टिकीनेस आ जाएगा, चिपचिपापन आ जाएगा सेवई में और इसे सेट होने में आसानी होगी। ये देखिए यहाँ पर पूरा नमी इस सेवई ने सोख लिया है, तो थोड़ा सा दूध डाल देने से ये और अच्छी तरह से बर्फ़ी की तरह जमने की कंसिस्टेंसी में तैयार हो जाएगा। यहाँ पर अच्छे से मिक्स करके करीब 2 मिनट के लिए लो से मीडियम हीट पर पका लें। तो ये देखिए यहाँ पर ये पूरा मिक्सचर तैयार हो गया है। अब छोटी सी एक प्रॉब्लम हो गई है कि ये जो मिक्सचर तैयार हुआ है मेरे केक टिन के हिसाब से थोड़ा सा कम है क्वांटिटी में। तो मैंने क्या किया कि बाकी की सेवई को भी बिल्कुल उसी तरह से पकाकर मिक्स कर लिया है मैंने और डाल दिया है 1 छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद इसे मैं केक टिन में डालकर अच्छे से दबा दबा कर ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और फिर इसे जमने के लिए रख देना है। बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा इसे जमने में। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सेवई को केक टिन में डाल दिया और इसी स्पैचुला की सहायता से इसे दबा दबा कर अच्छे से सेट कर लेना है इस केक टिन में और यूनिफॉर्म लेयर रहे चारों तरफ से, इसकी जो थिकनेस है वो बराबर हो, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और एक बार ये इस तरह से सेट हो जाए फिर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें, जिससे कि ये अच्छे से चिपक जाएंगे आपस में और सेट हो जाएंगे। इसके बाद हम दूसरे लेयर की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक्चुअली बना रही हूँ इंस्टेंट मावा। इंस्टेंट मावा में ही मेरी स्टफिंग भी बनेगी, इसीलिए एक छोटी सी क्लिपिंग में इसकी दिखा रही हूँ। इंस्टेंट मावा बनाने के लिए मैंने ले लिया है करीब 1 से 2 टेबलस्पून देसी घी। इसमें डाल दूँगी 1/4 कप दूध और 1 कप मिल्क पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करके इसे पकाना है जब तक कि ये कढ़ाई से अलग ना होने लगे। तो करीब 2 मिनट में इंस्टेंट मावा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए ये मावा बन के तैयार हो गया है। जैसे ही ये कढ़ाई से अलग होने लगेगा इसे मैं निकाल लूँगी एक बोल में और इसे ठंडा हो जाने के लिए छोड़ दूँगी। उसके बाद हम आगे की तैयारी करेंगे। तो जब तक मावा ठंडा हो रहा है मैं बना लूँगी रबड़ी। इसके लिए ले लूँगी करीब 1.5 ग्लास के बराबर दूध। यहाँ पर फुल फैट मिल्क यूज़ कर रही हूँ मैं। और फिर इसमें डाल देना है 1/4 कप मिल्क पाउडर और 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल दूँगी इसमें और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। साथ ही साथ इसमें डाल दूँगी 1/4 छोटा चम्मच केसर के धागे। केसर के धागे दूध के साथ पकेंगे तो उसका पूरा फ्लेवर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। विस्कर की सहायता से मैं सारी चीज़ों को सबसे पहले तो अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना हो। फिर लो से मीडियम हीट पर इस दूध को पका लेना है। कॉर्नफ्लावर डालने से एक गाढ़ापन आ जाएगा इस रबड़ी में और इसे जब हम बर्फ़ी के ऊपर डालेंगे तो एक सिल्की स्मूथ कोटिंग आ जाएगी बर्फ़ी के ऊपर और जो मिठाई है और भी ज़्यादा टेस्टी और टेम्पटिंग लगेगी। तो यहाँ पर ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो आँच को लो से मीडियम हीट पे रख के इसे पका लेना है। इसे लगातार चलाते हुए पकाना होगा, नहीं तो कॉर्नफ्लावर की गुठलियाँ जमने लगेंगी। जैसे ही एक उबाल आ जाए दूध में इसमें मैं डाल दूँगी इलायची पाउडर करीब आधा छोटा चम्मच और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और साथ ही साथ डाल दूँगी पतले स्लाइसेस में कटे हुए बादाम और पिस्ता, जिससे कि और भी ज़्यादा टेम्पटिंग दिखेगा और
बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा रबड़ी में। सेवई और खोए में भी मैंने मिठास के लिए कंडेंस्ड मिल्क और चीनी का यूज़ किया है, इसीलिए इस रबड़ी को बहुत ज़्यादा ओवर स्वीट नहीं करूँगी। रबड़ी को थोड़ा सा रंग देने के लिए इसमें मैं डाल दूँगी 1/4 छोटा चम्मच केसर फूड कलर और अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। चीनी अच्छे से घुल जाए उसके बाद आंच को बंद करके रबड़ी को पूरी तरह ठंडा हो जाने के लिए रख दें। थोड़ा सा चलाते रहें ताकि ऊपर से इसका जो फैट है वो अलग ना हो, और पूरी तरह ठंडी हो जाने के बाद इसे मैं फ्रिज में रख दूंगी। बर्फ़ी के ऊपर चिल्ड रबड़ी उसे और भी ज़्यादा टेस्टी और टेम्पटिंग बनाएगी। अब करेंगे हम दूसरे लेयर की तैयारी। खोआ पूरी तरह ठंडा हो गया है, इसे मैं एक बोल में ले लूँगी। इसमें मैं डाल दूँगी 1 कप के बराबर डेसिकेटेड कोकोनट, और फिर इसमें डाल दूंगी मैं करीब 4 बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी, और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। पिसी हुई चीनी अगर कप से मेजर करें तो करीब 1/3 से आधा कप है। साथ ही साथ इसमें डाल दूंगी इलायची पाउडर और बारीक कटा हुआ काजू बादाम और पिस्ता, और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। पूरा मिक्सचर हाथों से अच्छे से मिक्स कर ले। इसके बाद इसे मैं सेवई के ऊपर अच्छे से फैला के इसकी दूसरी लेयर बना लूँगी। अच्छे से कॉम्प्रेस कर लें, इसे सेवई के ऊपर सेट कर लें। एक टिप ज़रूर देना चाहूँगी, अगर आपको मावा ना पसंद हो तो आप कलाकंद का मिक्सचर तैयार करके उसे भी सेट कर सकते हैं, उससे भी ये मिठाई बहुत टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने मावे का मिक्सचर तैयार कर लिया है, इसे मैं सेट कर लूँगी। थोड़ा सा ये हाथों में चिपक रहा है, इसीलिए एक स्पैचुला की सहायता से मैं इसे पूरे सेवई के ऊपर फैला लूँगी। अगर स्पैचुला में भी चिपके तो आप थोड़ा सा देसी घी लगा सकते हैं। मैंने इसी स्पैचुला से अभी इस खोए को तैयार किया है, तो ऑलरेडी ये काफ़ी ग्रीस्ड है। खोए का ये लेयर सेट कर लेने के बाद इस ट्रे को अब मैं रख दूंगी फ्रिज में करीब 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि ये मिक्सचर अच्छे से सेट हो जाए। फिर इसे छोटे छोटे बर्फ़ी के टुकड़े में काट लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये, और ये जब प्लेट में आएगा तो और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगा। हो सकता है शुरुआत में आपको थोड़ा सा हार्ड लगे ये बर्फ़ी, क्योंकि ये फ्रिज में रखा था। फ्रिज में से निकालने के बाद थोड़ी देर बाहर छोड़ देंगे तो 10 से 15 मिनट में ये बर्फ़ी फिर से नरम हो जाएगी। ये देखिए पूरी बर्फ़ी छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है, और अब इसे देखिए एक तरफ से निकालने की कोशिश कर रही हूँ तो ये आसानी से ट्रे से अलग हो जा रहा है। तो इसे मैं क्या करूँगी कि एक प्लेट के ऊपर थोड़ा सा उल्टा करके थपथपा दें तो आसानी से ये सारी बर्फ़ियाँ बाहर आ जाएंगी। अगर थोड़ी दिक्कत हो तो ट्रे का ये निचला हिस्सा हल्का सा गर्म कर लें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बर्फ़ी कितनी टेम्पटिंग लग रही है। और अब बारी आती है रबड़ी की, जिसे मैं बर्फ़ी के ऊपर इस तरह से डाल दूँगी। ऊपर से थोड़े से और बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता से गार्निश कर लूँगी, थोड़े से केसर के धागों से गार्निश कर लूँगी। तो सर्व करने के टाइम ये आप करें और सबको परोसें, सबको बहुत पसंद आएगा। आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।